लायर नो लाया, बायर नो बाया, ठीक है। फायर नहीं फाया। तो मैंने क्या किया, तो लायर में ई आर की आवाज अली मद्दा बोलेंगे, बायर में ई आर की आवाज अली मद्दा बोलेंगे। तो आर की अपनी ओरिजिनल साउंड जो अल्फाबेटिकली साउंड है वो भी आ है, और तमाम वाउल ए ई आई ओ यू उनकी सेकेंडरी आवाज अली मद्दा। तो आर की आ आवाज और इनकी सेकेंडरी आवाज दोनों ये बन जाती हैं ए आर ई आर आई आर ओ आर यू आर, ए आर ई ओ यू आर, एच ओ यू आर। ये सब आवाज़ों को अर इर उर की बजाय आप सिंपली अली मदा करके बोलो, आपकी लैंग्वेज में बहुत जल्दी स्टाइल आ जाएगा और आप नेटिव स्पीकर्स बनने लग जाएंगे। आपके ज़हन में कौन से वर्ड्स हैं जिसमें ए आर ई आर आई आर ओ आर यू आर आता है और उन्हें आप गलत बोले जा रहे हैं, आप इसे दुरुस्त करके मुझे प्रोनाउंस करके भेजो, मैं आपको सुनूंगा, एनालाइज करूंगा और आपको गाइड करूंगा। 0332692425 व्हाट्सएप करो और मैं आपको सुनूंगा और आपको एनालाइज करूंगा। फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि